الله والله والله والله. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا, الله الذي نعتز به جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. محترم صدر الناس, فضيلة الشيخ جلال الدين الفهدي حفظه الله, برادر الفاضل, محترم ناظر الاجلاس, فضيلة الشيخ محمد معروف السلفي في دولة, مسجد کی اس گود میں موجود تمام قابل احترام مولانا احترام, تمام بڑی کی قابل قدر دینی بھائیوں اور پردہ نشین ماؤں اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج ایک بار پھر اللہ کی توفیق سے سوریا نگر مسجد حدیث میں اپنے بھائیوں سے ہم کلامی کا شرف پا رہا ہوں. اللہ جزائے خیر دے برادر فاضل فضیلۃ الشیخ شمیر احمد عبدالحلیم اللہ کی اپنی تمام تر تجارتی کاروباری مصروفیات کے باوجود انہوں نے اعلان کلمۃ اللہ کے لیے بھی اپنے تاب و تاواں کا اچھا استعمال کیا ہے اور ان کی دعوتی کا وشے وقتاً فوقتاً ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کو مزید حوصلہ عطا فرمائے, اخلاص دے اور ان کا وشے کو قبول فرمائے. اولاد کی تربیت میں ماں باپ کا کردار, میرے بھائیوں کیا میں آپ سے گزارش کر سکتا ہوں, مسجد کی گود میں جگہ بہت ساری خالی ہے, ہمارے جو بزرگ ہیں جن کو ٹیک لگانے کی ضرورت ہے انہیں چھوڑ کر میں جوانوں سے کہوں گا کہ آپ آ جائیں ہمارے سامنے, یہ آپ سے ہم کرانے کے لیے زیادہ قریب تر ہے. اللہ کو جزائے خیر عطا فرمائے. جتنے بھی لوگ یہاں موجود ہیں, اگر میں یہ کہوں کہ ہم اس رشتے سے جڑے ہوئے ہیں, یا تو ہم باپ ہیں یا بیٹے, وہ ہے ہمیں, اور یہ آواز خواتین تک پہنچ رہی ہے, میں ان سے بھی کہہ سکتا ہوں یا آپ یا تو ماں ہیں یا کسی کی بیٹی یا کسی کی بہن. بہرحال یہ موضوع ہمیں سے ہر ایک سے متعلق ہے, لیکن سب سے پہلے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اولاد کتنی بڑی نعمت ہے. یہ اولاد وہ نعمت ہے جس کے لیے اللہ
اللہ کے برگزیدہ بندوں نے دعائیں مانگی ہیں, اللہ سے التجائیں کی ہیں, اللہ تو سب کو دینے والا چاہتا ہے, مجھے بھی دے دے. ابراہیم علیہ السلام و سلام ان کو ابو الانبیاء کہا جاتا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے 80 سال تقریباً عمر ہو رہی ہے, پہلے زمانے میں لوگوں کی عمریں لمبی ہوا کرتی تھی, اولاد سے خالی ہے چھوڑ, لیکن کسے پکارا, کس سے مانگا اور کیا مانگا؟ سورہ صافات کی آیت نمبر 100 پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب هب لي من الصالحين. اے میرے رب مجھے عطا کر نیک اولاد. کس کی دعا ہے بھائیو؟ کس کی دعا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. ان کی ایک بیوی حضرت سارا تھی, ابھی تک بچے نہیں, اور پھر ایک وقت آیا کہ حضرت حاجرہ سے بھی ان کی شادی کو یہ دوسری بیوی, انہوں نے بڑھاپے میں دعا مانگی اور اللہ نے سنی, قبول کی, لیکن سب سے پہلے دوسری بیوی سے اللہ نے ایک بچہ دیا جس کا نام حضرت اسماعیل, جو نبی بنے, اور پھر حضرت سارا سے حضرت اسحاق پیدا ہوئے. اللہ نے دو بیٹے عطا فرمائے, ہمیں بھی اسی سے لو لگانا ہے. آپ کی توحید اور اس کے تقاضے ابھی تک سن رہے تھے, ہمیں اسی سے مانگنا ہے, ہمیں بچوں کے لیے اپنی ایمان کا سودا نہیں کرنا ہے. یہ بچے بڑی دین کی نعمت ہے اللہ کی, ذرا پوچھئے ان سے جن کی گود خالی ہے, کس کس جگہ جا کر کے انہوں نے اپنے ایمان کو بیچا ہے, کس کس در پر جا کر کے انہوں نے منتیں رکھی ہیں, مانگی ہیں, ایمان کا سودا کیا ہے, اس لیے کیا ہو رہا ہے. میرے بھائی اللہ تعالیٰ سے دعا کی, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے توحید کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بچوں کی دعا تو زکریا علیہ السلام نے بھی مانگی بڑھاپے میں, مطلب دعا تو ہوتی تھی لیکن بڑھاپے میں بھی وہ مایوس نہیں ہوئے. اپنے رشتے دار حضرت مریم جن کی ماں نے نظر مانی تھی کہ اللہ جو بھی پیدا ہوگا, جو بھی اولاد کو مجھے دے گا اللہ میں تیرے دین کے لیے وقف کر دوں گی. پیدا ہو گئی بیٹی مریم, تو انہوں نے کہا اپنی وضع اٹھا منسا, اللہ بیٹی آ گئی ہے, لیکن ٹھیک ہے میں نے نظر مانی ہے تو میں وقف کر دوں. حضرت زکریا مریم کے خالو تھے, اور یہی زکریا علیہ السلام مسجد اقصا کے متولی تھے. ان سے کہہ کر مریم کی والدہ نے حضرت مریم کے لیے کونا خاص کرا دیا ہے, بیت المقدس کا, کہ میری بیٹی اللہ کے لیے وقت یہاں رہ کر کے عبادت کرے گی, اللہ سے لو لگائے گی, دین کی خدمت کرے گی. وہاں پر انہیں ایک کنارہ دے دیا گیا. کبھی کبھی مریم علیہ السلام کے خالو, علیہ السلام کے خالو زکریا جاتے تھے دیکھ بھال کرنے, کیسی ہے میری بیٹی, میری رشتے دار, کیا حالات ہے. تو دیکھتے کہ ان کے پاس فروٹس موجود ہیں, پھل ہیں, وہ پھل جو بھی مارکیٹ میں بھی اویلیبل ہیں, بازار میں خریدتے جاؤ ڈھونڈو تو بھی نہیں پاؤ, پیسے بھر کر جاؤ تو بھی نہیں ملنے والا, کیوں ہے کہ نہیں. لیکن میری بیٹی مریم کے پاس, میری رشتے دار مریم کے پاس وہ پھل موجود ہے. کہاں سے ہے مریم؟ اللہ نے دیا. کس نے دیا ہے؟ اللہ. یعنی بلا موسم کا پھل بھی دے سکتا ہے, تو کیا بلا وقت کا, بلا وقت مجھے اولاد نہیں دے سکتا؟ بڑھاپے میں مجھے اولاد میسر نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے. آپ پڑھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 38, اللہ سے کہتے ہیں ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ. اس موقع پر زکریا علیہ السلام کے ہاتھ اٹھے, اے اللہ اگر میرے رشتے دار مریم کو بلا موسم کا پھل دینے والا تو ہے, اے اللہ میں اولاد کی بھی تجھ سے مانگ رہا ہوں, بوڑھا ہوں تو کیا ہوا, اے اللہ مجھ کی نیک ذریت عطا فرما دے اپنے فضل و کرم سے. میں آپ سے پوچھتا ہوں میرے بھائیوں, میرے جوانوں, میرے بزرگوں,
حضرت یحییٰ، اللہ نے نام رکھا اور اللہ نے کہا اس سے پہلے نام کسی کا نہیں تھا، یحییٰ کو بھی اللہ کے نبی بنے، اللہ نے بڑھا کے بیٹا فرمایا، ہمیں بھی اللہ کی سے ماننا چاہیے، لیکن اندازہ کیجیے اولاد کتنی بڑی نعمت ہے، انبیاء جیسے مقدس ہستیوں نے اس کی تمنا کی اللہ سے جائیں گے اور اللہ نے نواز ہے، یہی دعا اللہ کے نیک بندے بھی کیا کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں اس کا ذکر بھی قرآن میں ہے، سورہ فرقان سورۃ نمبر 25 کی آیت نمبر 74 پڑھی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، اے ہمارے مومن دعا کر رہے ہیں، تو ہمیں ہمارے اولاد اور ہماری بیویوں میں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما، یعنی نیک بیوی عطا کر، اور اللہ ان سے نیک بچے عطا فرما، اور اللہ تو ہمیں متقین کا امام بنا دے، یہ دعا عام مومنوں کی ہے، امتیوں کی ہے، ہمیں بھی اسی طرح کی دعا مانگنا ہے، اے اللہ تو ہمیں نیک بیوی عطا کر، اور اللہ ان کے بدن سے ہمیں نیک سہولت عطا فرما، جو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکے، جو ہمارے لیے ہماری آنکھیں بند ہونے کے بعد بھی سطح جاریہ بن سکے، اللہ کو ضروری کو ہمیں عطا فرما، اللہ نے ہماری دعائیں سنی، ہم کو دے دیا، ہمیں تربیت کرنی، ہمیں تربیت کرنی، کیونکہ ہم ذمہ دار ہیں، اللہ نے حکم دیا ہے اس کا، کہاں پر سورہ تحریم کی آیت نمبر 6 پڑھی، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم وأهلیکم نارا، اے ایمان لانے والو تم اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو، بیوی بچوں کو بچاؤ، اس سے جہنم سے، جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں ہم اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو جہنم سے بچانے کا طریقہ کیسا، کیا طریقہ ہے، کیسے ہم بچا سکتے ہیں اپنے آپ کو، اللہ کے فرما بردار ہوں، اپنے بچوں کو اللہ کا فرما بردار بنا کر، اب سوال یہ کہ اللہ کے فرما بردار یہ بچے کیسے بنیں گے، بتائیے بھائی، اینی ون کین آنسر، بچے انہیں تو جیسے روپا ڈھالوں پہ چلے جائیں گے، کیسے بنیں گے فرما بردار، جب ہم اولاد ان کی دین اسلامی تربیت کریں گے، ہم خود نیک بنیں گے اور یہ نیکی بچوں کو سکھائیں گے، اس راہ پر چلائیں گے، یہ ہمارے لیے بھی دعا کریں گے، اپنے لیے بھی دعا کریں گے، اور انشاءاللہ یہ سب کا جاریہ بنیں گے، تو یہ آیت بتا رہے ہیں کہ تربیت ماں باپ کی ذمہ داری ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نے تو بالکل واضح کر دیا، صحیح بخاری کتاب الجنائز پڑھیے 1385 نمبر کی حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کل مولود یولد علی الفطرہ فأبواه يهودان أو ينصران أو ينجسان، ہر بچہ فطرت پر پیدا ہو گیا، اس کی فطرت میں اسلام ہے، توحید ہے، لیکن ہوتا کیا ہے، ماں باپ یہودی ماحول دے دیا، یہودی اسکول میں بھیج دیا، یہودی چرچ میں ڈال دیا، بچہ یہودی بن گیا، ماں باپ رہے نصرانی کرسچن تو اپنے پوپ اور پادری کے پاس بھیج دیا، اپنے اسکولوں میں ڈال دیا، وہی کرسچینٹی کا ماحول گیا، بچہ کرسچن بن گیا، ماں باپ رہے مایوسی آتش پرست آگ کو پوجنے والے، انہوں نے اسی طرح کا اسکول دیا، اسی طرح کا ماحول اپنے گھر میں کریٹ کیا، اور اپنے جیسے عبادت خانوں میں لے کر گئے اور ان بچوں کو آتش پرست آگ پرست بنا دیا، ہمارا مسلمان ہے، اگر اللہ نے ہم کو توحید دی ہے، اسلام دیا ہے، ایمان دیا ہے، بتاؤ کہ یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے کہ ہم اپنے بچوں کو سچا پکا مسلمان بنائیں، بولو بھائی ہے یا نہیں، ہم ذمہ دار ہیں، اس لیے ہمیں ذمہ داری محسوس کرنا چاہیے، اور میں آپ سے کہوں گا کہ بچوں کی تربیت میں ہمارے اپنے کردار کا بڑا دخل ہے، ہماری اپنی نیکی کا بڑا دخل ہے،
हमारे अपने चाल चलन का बड़ा दखल है, हमारे अपने और फेर का बड़ा दखल है। इसलिए हमें खुद देखना है, हम सब पर चल रहे हैं। अगर हमें अपने बच्चे को बुराई से रोकना है तो हमें खुद भी उस बुराई से बचना है ना, करना है बचना है। हमें बच्चे को किसी भलाई का हुक्म देना है तो हमें वो भलाई को करना है, बचना है, बोलो करना है। हम करेंगे हमारे बच्चों को इसका असर पड़ेगा। तो मेरे भाई ये बात मेरा दावा नहीं है, ये दावा मेरा दलील नहीं है। आप सूरह काहफ पढ़ डालिए जिसमें मूसा अलैहिस्सलाम हजरत खिज्र के साथ एक जगह पहुंचते हैं, एक जगह पहुंचते हैं तो गांव वाले उनकी ज़ियारत नहीं करते, मेहमान नवाजी नहीं करते, हालांकि लोग जरूरतमंद है। फिर भी खिज्र अलैहिस्सलाम एक गिरती हुई दीवार को जो टेढ़ी थी गिर जाती, खिज्र अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए उसे सीधा कर दिया, दीवार को भी उठा कर सीधा कर दिया। बाद में जब ये हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम इतराज करते गए पूछते गए सब नहीं कर पाए, तो खुद अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है मूसा अब यहीं पर रुको, ये हमारी और तुम्हारी जुदाई का वक्त है, अब मैं बता देता हूँ मैंने ये क्यों किया। उसको जानते हैं रीजन बताते हुए खुद अलैहिस्सलाम ने, खुद अलैहिस्सलाम नबी नहीं अल्लाह के नेक बंदे, लेकिन अलैहिस्सलाम दुआ के तौर पर उनके साथ लगा हुआ है और ये दुआ की जा सकती है आम इंसानों के लिए। जैसे मरियम अलैहिस्सलाम का है, मरियम नबी नहीं है क्योंकि कोई लेडी पूरी तारीख इस्लाम में नबी नहीं बनी, लेकिन फिर भी दुआ के लिए अलैहिस्सलाम उनके साथ भी लगाया जाता है। खिज्र अलैहिस्सलाम ने बताया मूसा ये दीवार को मैंने सीधी की थी, हालांकि गांव वाले कितने उजड़ रहे हैं, हमें खिलाया पिलाया तक नहीं, किसी ने मेहमान नवाजी नहीं की, क्योंकि ये दो यतीम बच्चों का घर है। यतीम है के बाप गुजर गए, इनके बाप नहीं आते, उनके बाप की नेकी का सिला उनके बच्चों को मिलता है। अल्लाह ने किसी खिज्र को भेज दिया, ये खिज्र ये दीवार सीधी कर दो, इसलिए कि ये यतीम बच्चे जो अभी अभी शऊर और होश और हवास को नहीं पहुंचे हैं, इसी दीवार के अंदर इनके बच्चों इनके बाप का दफन किया हुआ था, ये फेंक जाएगा गांव वाले लूट लेंगे। उनके बाप की नेकी की वजह से उन बच्चों की हिफाजत, उनके खजाने की हिफाजत अल्लाह ने की, और इस तरह खिज्र अलैहिस्सलाम ने वो दीवार सीधी कर दी, वो खजाना महफूज है। और बताया खिज्र अलैहिस्सलाम ने कि इसी दीवार के अंदर इन यतीम बच्चों के लिए खजाना दफन किया हुआ है, जो कि अब्बा का दफन कहता है, मैंने चाहा कि इसकी हिफाजत हो यहां तक कि बच्चे जवान। हमारी नेकी इसका असर हमारे बच्चों पर पड़ेगा, इसलिए हमें अगर बच्चों की तबीयत करनी है तो हर माँ को देखना है कि वो बच्चों को नमाजी नमाज का हुक्म दे रही है तो क्या वो नमाजी है। हर बाप को देखना है कि वो बाप अगर बच्चों को नमाजी बनाना चाहता तो क्या वो नमाज का पाबंद है, अगर नहीं तो अपनी अपनी इस्लाह पहले हम कर लें, तब इंशाल्लाह हमारी तबीयत बच्चों के सामने कारगर साबित होगी। वक्त बहुत कम है, 15 मिनट और बचा है, मैं तफसील में ना जाकर आपको बताना चाहूंगा कि माँ बाप अगर आप हैं, अल्लाह ने आपको साहब औलाद बनाया है, औलाद वालों पूरों करो लेकिन अपनी जिम्मेदारी निभाओ, एक मिसाली बाप का किरदार अदा करो, एक मिसाली माँ बन करके दिखाओ। मिसाली बाप कैसे होते हैं, अगर मैं मिसाल दूं तो कुरान में भी एक आध मिसाल मौजूद है। लुक्मान अलैहिस्सलाम का नाम आप लोगों ने सुना है, सुना है भाइयों, ये नबी थे, रसूल थे या कौन थे, बोलो कौन थे भाई, नून। हमारी अहले हदीस जमात के अफराद की मस्जिद है मेरे भाइयों, बताओ कुरान में पढ़ते हैं लुक्मान अलैहिस्सलाम नबी और रसूल थे या उम्मती थे, क्या थे। हाँ असल में इसलिए सवाल कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग लुक्मान अलैहिस्सलाम को नबी समझते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि लुक्मान अलैहिस्सलाम ना नबी थे ना रसूल, बल्कि उम्मत मुहम्मदिया में भी नहीं है। ये कुरान नाज़िल होने से सदियों पहले की शख्सियत पर्सनली, लेकिन जरा गौर कीजिए
अल्लाह ने उनके नाम की एक पूरी सूरत कुरान में उतार दी। नाम क्या है इसका बोलो भाई? सूरह सूरह लुकमान जाते रहे और जगाते रहे। सूरह लुकमान नाम है। आखिर वो कौन सा काम था, कौन सा किरदार है लुकमान का जो अल्लाह को इतना भाया कि अल्लाह ने उनका नाम कुरान में दर्ज कर दिया और कयामत तक आने वाले इंसानों को कुरान पढ़ेंगे लुकमान कहते हैं। असल में वो एक अच्छे बाप थे जिन्होंने बच्चों की अच्छी तरबियत की थी। क्या तरबियत की थी मेरे भाइयों? और जरा देखो क्या हम ऐसी तरबियत कर सकते हैं या नहीं, हम जायजा लेते हैं। लुकमान अलैहि सलाम उनके नाम की सूरत है शाम सूरह लुकमान सूरह नंबर 31 आयत नंबर 13 पढ़िए। क्या तरबियत की थी उन्होंने अपने बच्चे की? अल्लाह तआला ने उनकी आदत कितनी पसंद फरमाई और उनका नाम कुरान में दर्ज कर दिया था लोगों के लिए। उन्होंने कहा था أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. याद करो अल्लाह कह रहा है नंबर वही قال अरबी ग्रामर कहता है कि लफ्ज इज जब कहीं पर जिक्र हो तो ये माजी को याद दिलाता है। माजी की कहानी हमें सुनाना चाहता है। उसका तर्जमा है याद करो जब लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत की थी। क्या की थी नसीहत? उन्होंने कहा था नसीहत करते हुए या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, ऐ मेरे प्यारे बेटे देखो अल्लाह के साथ किसी को, क्या कहा था अल्लाह के साथ किसी को शरीक न, यानी तौहीद का दर्स दिया, शिर्क से बचाया। फिकर की उन्होंने और अपनी तबीयत का आगाज उसकी शुरुआत की तो यही तौहीद से की और कहा ये शिर्क का जुल्म आजीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। मौका नहीं मैं शायद की तफसील में जाऊं लेकिन मैं आपको यहां याद दिलाना चाहता हूं कि आप सूरह लुकमान पढ़ो। हम और आप अगर बाप हैं वालिद बने हुए अल्लाह ने औलाद दी है तो हम ऐसा मिसाली किरदार निभाने की कोशिश करें जो लुकमान ने निभाया था। 13 नंबर से फिर आप चले जाएंगे 16, 17, 18 और 19 नंबर की चार आयतों में कुछ और बातें लुकमान ने सिखाई थी अपने बेटे को, इसलिए वो मिसाली बने। उन्होंने कहा था या बनिया अक्म الصلاه وامر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما اصابك ان ذلك من عزم الامور। क्या सिखाया? नोट कर लो मेरे भाइयों। नंबर एक तौहीद सिखाई, नंबर दो कहा ऐ मेरे लगते जिगर नमाज कायम करने वाले बनो, वामर बिल मारूफ भलाई का हुक्म देने वाले बनो, वन्हा अनिल मुनकर बुराई से रोकने वाले बनो, दाई बन जाओ, वस्बिर अला मा असाबक और देखो भलाई का हुक्म देने में बुराई से रोकने में लोगों की गालियां सुननी पड़ सकती हैं, लोग बिछी हुई चटाइयां अपनी लपेट सकते हैं, लोग दिया हुआ आपके हाथों में जान छीन सकते हैं और उठाकर उन्हें घर से बाहर कर सकते हैं कि तुम तौहीद की सलाम के कामों तक पहुंचा रहे हो। देखो अगर तकलीफ है बस फिर आला मानसा है इस तकलीफ पर सब कहें इन नजर का नाज उमूर, इसलिए कि बड़े तरीके मुर्दे का काम अजीमत वाला काम है। दिस इज अ मेंटर ऑफ डिटरमिनेशन, अजीमत वाला काम भी। और क्या सिखाया? हम गिनने के बाद में वला तुसल्लि खतका लिलनास ولا تمشي في الارض مرحا ان الله لا يحب كل مختال فخور। देखो लोगों से बातचीत करते हुए अपना गाल ना फुलाना। कोई आ रहा है पूछ रहा है कि भाई साहब जरा मुझे मुझे कुछ कहना है। मुंह फेर लिया आपने, मैं कुछ आपसे कहना चाहता हूं। आपने अपना मुंह फेर लिया। गाल फुलाने का मतलब ये है उनसे चेहरा मत देखो, उनको हकीर ना समझो, ये मतलब है अपना गाल ना फुलाओ किसी से बात करते हुए। अगर आपने मुंह फेर लिया मोड़ लिया इसका मतलब ये है अपने आप को सुपीरियर और दूसरे को इंफीरियर समझते हो, अपने आप को बेहतर दूसरे को कमतर समझते हो और ये जमा निशान है। तो देखो लुकमान अलैहि सलाम अपने बच्चों को सिखाते हैं बेटे लोगों से तल्लुक मत करना, वो लगता है शिफ्ट अल्लाह की जमीन, ये धरती उसने रचाई और बसाई
देखो इसका क्या क्या करना चाहिए। चलने वाले को फख्र करने वाले को पसंद नहीं फरमाता। और ये कहा है लुकमान ने क्या सिखाया अपने बच्चे को, अल्लाह को ये अदा क्यों पसंद आई? आगे है वक्सिद फी मशीका वक्सिद मिन सौतिक इन्ना अनकर अस्वात लसौतुल हमीर। वक्सिद फी मशीका, म्याना चाल चलना, म्याना रवि इख्तियार करना अपनी चाल में, एतदाल पसंद बनना, वक्सुद मिन सौतिक और बड़ों से बातचीत करते हुए जरा अदब पासो लिहाज रखना, आवाज बुलंद मत करना, चीख और पुकार की सदा न निकलने देना, नर्म लीजिए संजीदगी के दायरे में और आवाज पसंद। क्यों हमीर सबसे बुरी आवाज इस धरती पर अगर किसी की है तो वो डोंकी की आवाज है, गधे की आवाज। किसकी आवाज है? तो मिसाल दे रहे, देखो चीख और चिल्ला के बात किया कर संजीदा बोले जाओ और आहिस्तगी के साथ अपने बुजुर्गों का अपने बड़ों का ख्याल करो और आप कर बोले जा बस पहुंच गए। लोमान भाई कितनी बातें सिखाई लोकमान ने, आओ गिन लेते हैं। नंबर एक कोई तो बताए, नंबर एक तौहीद, शिर्क से बचना और तौहीद को अपनाना। नंबर दो तौहीद के बाद सबसे पहला फरीजा क्या है? तौहीद के बाद सबसे अहम इबादत नमाज पढ़ना, भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना और इस रास्ते में अगर तकलीफ आए तो नंबर पांच सब्र कर लेना और नंबर छह क्या कहा लोगों से बातचीत करते हुए अपना रुख मत फेरना, यानी अदब सिखाया। लोगों के साथ हंसमुख बनो, मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ मिलो, सत्ता है उसी इसी आयत की तफसीर है। और क्या कहा नंबर सात, देखो अल्लाह की जमीन पर अकड़ कर मत चलना। नंबर आठ अपनी चाल में म्याना रवि इख्तियार करना, एतदाल पसंद बनना। अब इसकी तफसीर बहुत लंबी है, वो कौन सी चाल पड़ा है? जी हाँ, वो सिर्फ जमीन में हमारे पांव जो चल रहे हैं वही नहीं, हर चीज में म्याना रवि, चाहे वो दीन का काम हो दुनिया का काम हो, जल्दबाज मत बनना, म्याना रवि इख्तियार करना। सारी चीजें इसमें आ रही, कभी मौका रहा तो इंशाल्लाह तफसीर होगी। और कहा देखो बहुत जोर जोर से आवाज निकाल कर बात करना, तकरीबन आठ से नौ या तकरीबन दस नसीहतें हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम की इन आयात में मौजूद है। अल्लाह को लुकमान की ये अदा इतनी पसंद आई कि उन्होंने अपने बेटे को बिठा करके समझाया कि अल्लाह ने उस मिसाल गांव का नाम कुरान मजीद में रखा। क्या शान है, क्या अजमत है, क्या महान मौजूद है, वो ना नबी बल्कि वो उम्मत मोहम्मदिया से बहुत पहले की उम्मत में से है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी अच्छी और सुनहरी बातें कुरान में दर्ज फरमा दी है। कयामत तक हम इंसान से पढ़ते अल्लाह हम सबको इसी तरह अपने बच्चों की तरबियत की तौफीक अता फरमाए। कौन नहीं जानता हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को, याकूब अलैहिस्सलाम ने भी एक अच्छा बाप और मिसाली बाप बनने का हक अदा किया है। नबी ने कभी बेफिक्र नहीं हुए कि मेरे बच्चे मेरी औलाद, हमेशा फिक्रमंद रहे, हालांकि उनकी औलाद अपनी दुनिया में नबूवत और रिसालत का सिलसिला है। लेकिन मेरे भाइयों आज क्या करते हैं, हमने किसी नामचीन स्कूल में बच्चों का नाम लिखा दिया और उसके बाद बेफिक्र हो गए, अरे मेरे अच्छे स्कूल में मेरा बेटा पढ़ता है। नहीं नहीं ये तबीयत नहीं, ठीक है अच्छा स्कूल चुनो, इस्लामिक स्कूल चुनो, लेकिन माँ बाप की जिम्मेदारी घर पर देखभाल की है, बच्चा क्या पढ़कर आया, क्या सीखा, टीचर ने क्या पढ़ाया, जरा सब उसको याद दिलाइए। घर पर भी देखो नमाज पढ़ता है कि नहीं पढ़ता, अजान में मस्जिद जाता है कि नहीं जाता है, ये बच्ची अजान होने पर वजू बनाती है नहीं बनाती, मुसल्ला बिछाती है नहीं बिछाती है, हमको उनके अखलाक, उनके किरदार, उनके आदाब, उनके अखबार पर नजर रखनी है। अगर हम यहाँ पे तवज्जो हो गए अल्लाह की, ये आपके बच्चों को
पढ़ा तो सकते हैं लेकिन तरबियत के असल जिम्मेदार आप हैं। अगर आपने अच्छी देख रेख की तो ये स्कूल और आप सब मिलकर के तो उनको निखार सकते हैं, बना सकते हैं, लेकिन सारा बोझ अगर आपने स्कूल वालों पर डाल दिया आप बेफिक्र हो गए तो फिर देर नहीं है बच्चों को बिगड़ने। बच्चे घर के कोने में बैठ कर भी बिगड़ सकते हैं और उन्हें बिगड़ने के लिए बस इतना छोटा सा आला काफी है। बोलो है अभी अब बिगड़ने के लिए कहीं बाहर जाने की जरूरत है। बोलो नजर रखिए मोबाइल बहुत जिम्मेदार है इसके क्या कर रहा है बच्चा, क्या कर रही है बच्ची, किससे चैटिंग हो रही है, क्या बात हो रही है, होमवर्क हो रहा है नहीं हो रहा है, नमाज हो रही है नहीं हो रही, हमारी नजर उन पर रहेगी। किसके साथ बच्चे खेलते हैं और क्यों उनके घर आना जाना मेरी बेटी का है, क्यों है, उनके दोस्त कौन है, उनकी सहेलियां कौन है, इस पर हमारी नजर होनी चाहिए तो इंशाल्लाह ये बच्चे अपना आपकी तबीयत पर रंग लाएगी और इंशाल्लाह वो आपके सबसे जायजा बनेगी। हमारी बहनें सोच रही होंगी कि बाप के बारे में तो बता दिया हूँ याकूब अलैहिस्सलाम और लुकमान अलैहिस्सलाम का जिक्र, याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 133 पढ़िए। बुढ़ापा है, बुढ़ापे में आदमी को फिक्र आखिर ज्यादा हो जाती है और ऐसे में अपने बच्चों के तालुक से, लेकिन हमारी फिक्रमंदी क्या होती है, हम कहते हैं बिठाकर बच्चों देखो ये दुकान है ना, देखो तोड़ फाड़ करना अच्छे से डिवाइड कर लेंगे, दुनिया इतना बड़ी बनाए हम देखे बेकार तोड़े हो ना उसी रहे ठीक है। अच्छी बात है कि वसीयत होना चाहिए कि अपना अपना हिस्सा आप आसानी जो अल्लाह ने दिया है इस्लाम ने दिया है लेकिन बस यहीं तक। देखो याकूब अलैहिस्सलाम कितने फिक्रमंद है अपने बच्चों के दीन को लेकर, पूछते हैं माता हो दोनों की बात ही मैं भी कह रहा था कि स्कूल में भेज कर तमाम बच्चों में लोग होता है उनकी जरूरतें उनको बताए लेकिन फिक्र मंद है बुढ़ापे की बात करोगे मेरे बात किसके सामने झुको भी तुम मेरे सामने तो तुम मैं देख रहा हूँ मौजूद हो शिप से दूर हो लेकिन मेरे बात किसके बाद करोगे करोगे तो कहा पाला नाम दो इलाह का कोई इलाह का बनेगा इब्राहिम कोई इस्माइल कोई इसहाक इलाह मुबाहिल नहमद मुस्लिमून ए बजान हम आपके और आपके आबा व अजदाद गुजरे हैं उनका माबूद रहा है उसी को हम भी माबूद हमने की समझ कर उसी के सामने शरण आएंगे हम सलमान बन जाएंगे और उसी की बात करते हुए जिंदगी गुजारेंगे। ये जवाब जब मिला तो हर बाप को अपने बच्चों के दीन और ईमान को लेकर फिक्रमंद रहना चाहिए। ये वाकया बताता है कि बुढ़ापे तक भी हमें उनकी तबीयत से अपने आप को हटाना नहीं चाहिए, हमारे बच्चे की सलाह करें क्या करें। एक आध वाकया मैं सुना देता हूँ खवातीन के ताल्लुक से, वो भी जिम्मेदार है कैसे वो अपनी जिम्मेदारियां निभाएं जैसे हजरत हाजिरा ने निभाया। सुभान अल्लाह, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर अपनी बीवी हाजरा और अपने शीर खा बच्चे इस्माइल को मक्के की बाजू में लाकर बसा देते, कहां से फिलिस्तीन और शाम के एरिया से वहां बसा देते और एक मशकेदा खजूर एक मशकेदा पानी और कुछ एक आध झोला खजूर दे के जाते खाओ पियो अल्लाह की इबादत करो। बीवी पूछती है शौहर आप जा रहे हो छोड़कर हमें, बे आबो गया ना आबादी है ना कोई मनुष्य कोई इंसान नजर नहीं आता ऐसी जगह पर कोई जवाब नहीं। तीसरी बार भी ही पूछने लगते हाजरा हमें किसके सहारे छोड़कर जा रहे हो, क्या अल्लाह का यही हुक्म है, अल्लाह की बंदी का तवक्कुल देखिए क्या अल्लाह का यही हुक्म है, कहते हैं हाँ अल्लाह का यही हुक्म जाओ इधर अल्लाह के जमान अल्लाह फिर अल्लाह हमें बर्बाद नहीं करेगा फिर शहर जाएंगे जा। चले गए इस्माइल की परवरिश किसकी गोद में हो रही है बताओ मेरे भाई, बाप के या मां किसके पास है, माँ तरबियत की जिम्मेदारी उठाती है, बच्चा शहूर की मंजिलों पर पहुंचता है और अल्लाह ताला इब्राहिम अलैहि सलाम का एक और इम्तिहान लेता है, जाओ अपने इसी लफ्ज़े जिगर को अपने हाथ से अपनी छुरी लेकर फरमाए, कितना बड़ा इम्तिहान। पढ़िए सूरह सूरह साफात की आयत नंबर 102 قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين
इब्राहिम अलैहिस्सलाम आते हैं, अपनी बीवी से मिलते हैं, अपने बच्चे से बगलगीर होते हैं और फिर तनहा लेकर के पूछते हैं, बेटे मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझको ज़बह कर रहा हूँ, तुझका छुरी चला रहा हूँ, फंसो मारा था मेरे बेटे, क्या ख्याल है आपका, आप क्या कह रहे हो, कुछ आपकी राय है तो बताओ। मेरे भाइयों क्या जवाब दिया होगा बच्चे ने, शऊर की मंजिलों पर आ चुका है लेकिन है रोशन, मां की गोद में पला बड़ा है, बाप दूर रहे थे। आज के माने हमारी नहीं सीखे जवानों को ढूंढ लीजिए, बाप कहता है बेटे कॉलेज में जाकर पढ़ो, कोई बात नहीं, ये पैंट अपने से नीचे पहन दो, इसको ऊपर रखो और जाओ, पैसा देता हूँ कटाल बदल से, कंधे से नीचे नहीं पहनना चाहिए। तो बेटा कहता है कि अब रहने दो, मैं कॉलेज में जाता हूँ, चलो चलेगा चलेगा, और अपना पैंट उसका एक दो इंच कटवाना गवारा नहीं, बात ना फरमाई। यहाँ पर देखो बाप क्या हुक्म दे रहा है, ऐ बेटे मैं अपने हाथों से तुझे दबा कर रखा हूँ, ये खास मैंने कई बार देखा है, मैं पूछना चाहता हूँ तुम्हारा क्या है। या रसूल ना तो उमर सतजीदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन, ऐ बुजान अल्लाह का जो हुक्म है आप वैसा कर डालिए, आप मुझको सब्र करने वाला भाई अल्लाह। जमीन और आसमान है तो सुस्त कर रहे बच्चे, बाप ने अपने बेटे को लेटा दिया, अपने आप को पटपटियां बांध ली, छुरी तेज करके धोखों में इस्माइल पर चला दिया, लेकिन अल्लाह को मंजूर कुछ और था, जमीन जाओ मेरे बंदे का, ये बेटा ही करके जाओ दे दो और मान हो जाए और इस्माइल की जान बचाए, अल्लाह ने बचा लिया। मैं आपसे आखिर इस जवान ने, इस नौजवान ने, इस होनहार बच्चे ने अपने आप को ऐसी जुरातमंदी के साथ ये दिले राना जवाब कैसे दिया, ये तरबियत किसकी थी, ये फैजान नजर था, ये फैजान नजर था, आया कि मतलब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब पसंदी। मैं आपसे पूछता हूँ इब्राहिम ने या उनकी बीवी हजरत हाजरा ने, इस्माइल की वालिदा हजरत हाजरा ने, आखिर किसके यहाँ पले बड़े थे, बोलो भाइयों अपनी माँ की। अल्लाह ताला हमारे समाज की खवातीन को अगर वो माँ है या माँ बनने वाली है या अल्लाह उन्हें नवाजने वाला है तो अल्लाह ताला उन्हें अपने बच्चों के ताल्लुक से अपनी दीनी जिम्मेदारियों को निभाने की तौफीक दे। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।